गोलू या कैसे हो? वेलकम वेलकम गुड बॉय। बच्चा कोई अच्छा बच्चा है, बहुत अच्छा बच्चा है। शाबाश शाबाश। हो गई छोटी सी पूची हो गई गोलू की। गोलू की पूची छोटी सी हो गई। गोलू बीमार हो गया था ना इसलिए। कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा। कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? अच्छा मेरी बात तो करो, सुनो मेरी बात तो करो। मिट्टू गोलू मिम्मी देखो इधर देखो। अच्छा क्या कह रहे हो? गोलू का हाथ अभी अच्छा हो रहा है ना। गोलू इससे पकड़ना शुरू कर दिया गोलू ने। कम गोलू। गोलू कैसा है? क्या हो गोलू, क्यों नाराज हो? क्यों नाराज हो? क्यों गुस्सा आ रहा है आपको? क्यों गुस्सा आ रहा है? वेलकम गोलू अच्छा है ना? गाड़ क्यों रहा है मेरे? क्यों गाड़ रहा है? ये मेरी चीज है, तुम्हारी नहीं है। और बोलो, ये तुम्हारी चीज है? नहीं है ना? नहीं चीखते नहीं है, बुरी बात। नो अच्छा बच्चा है ना गोलू? गोलू तो अच्छा बच्चा है ना? गोलू तो प्यारा गोलू है। हाय मिट्टू तोते।